दोस्तों, शकुन शास्त्र के अनुसार यदि आप भोजन करने जा रहे हैं और भोजन करने के पहले आपको कहीं न कहीं से छींक की आवाज़ सुनाई पड़े, तो उस वक्त तुरंत भोजन टाल दें। क्योंकि ऐसा माना जाता है कि भोजन करने से पूर्व यदि आपको छींक की आवाज़ सुनाई पड़ती है, तो निकट भविष्य में आपको कोई न कोई मानसिक या शारीरिक परेशानी मिल सकती है। साथ ही साथ भोजन करने के पूर्व छींक की आवाज़ सुनाई पड़ना नए रोग के आने का सूचक माना गया है।